हेलो फ्रेंड्स, तो बहुत भाइयों का ये है कि भैया डिक्की आवाज करता है। तो डिक्की आवाज होने का क्या कारण होता है, तो ये देखिए, कभी कभी शॉकर का जो यहाँ पे लॉक होता है वो खराब हो जाने से भी आवाज करता है। अगर दोनों में से कोई भी एक अगर खराब होता है तो ये आवाज करेगा। और दूसरा होता है ये वाला लॉक जब कट जाता है तो भी डिक्की आपका बहुत आवाज करेगा। तो अगर आवाज़ करे डिक्की तो ये वाला शॉकर चेक करवा लीजिए, ये दोनों, और ये लॉक चेक करवा लीजिए। तो इससे क्या होगा, आपका डिक्की का आवाज़ ख़त्म हो जाएगा।